Hello friends, in the previous lecture we discussed three forms of the non-linear partial differential equations. Now today we start fourth form, and it is known as a Clairaut equations. So here equation of the form z equal to p into x plus q into y plus f of p comma q, it means function of p cube. अगर जो इक्वेशन है z इक्वल टू वो p इंटू एक्स होगा q इंटू वाई और प्लस फंक्शन ऑफ पी क्यू होगा. सो इट इज़ नॉन एज ए क्लेरोट इक्वेशन एंड द कम्प्लीट सॉल्यूशन ऑफ दिस इक्वेशन इज z इक्वल टू ए एक्स प्लस बी वाई प्लस एफ ऑफ ए कॉमा बी. इट मीन्स रिप्लेस एज ए p एज ए एंड q एज ए बी. सो रिप्लेसिंग p बाई ए एंड q बाई बी, इट इज अ सॉल्यूशन ऑफ द इक्वेशन. So example number 1, solve z equal to px plus qy minus 2 into p square root pq. तो यहाँ पे आप देख सकते हो p into x है, q into y है, yes, और यहाँ पे function of pq है. So यहाँ पे बोल सकते हैं this equation is of the form z equal to px plus qy plus f of p comma q. It means it is a Clairaut equation. Hence the solution of the equation is replaced by p equal to a and q equal to b. Hence the solution is z equal to ax plus by minus 2 square root of a into b. ये हो गया आंसर आपका. Example number 2, solve z equal to px plus qy plus p square into q square. तो यहाँ पे भी आप देख सकते हो p इंटू एक्स क्यू इंटू वाई प्लस फंक्शन ऑफ पी क्यू. सो दिस इक्वेशन इज अ क्लेरोट फॉर्म. इट मीन्स आप लिख सकते हो जेड इक्वल टू पी एक्स प्लस क्यू वाई प्लस एफ ऑफ पी क्यू फॉर्म. हैंस द कम्प्लीट सॉल्यूशन ऑप्टेंड बाय रिप्लेसिंग p बाय a एंड q बाय b. हैंस द गिवन सॉल्यूशन इज जेड इक्वल टू ए एक्स प्लस बी वाई प्लस ए स्क्वेयर इंटू बी स्क्वेयर. Example number 3, z equal to p into x plus q into y plus c square root of 1 plus p square plus q square. Same method से आप solve कर पाओगे. Replace p equal to a and q equal to b. Okay. Now example number 4, solve p minus q into z minus px minus qy equal to 1. तो it इक्वेशन को कन्वर्ट करना पड़ेगा इन टर्म्स ऑफ क्लेरोट फॉर्म. सो यहाँ पे जेड माइनस पी एक्स माइनस क्यू वाई एज इट और पी माइनस क्यू वाई राइट साइड ले जाएंगे तो क्या होगा, जेड माइनस पी एक्स माइनस क्यू वाई इक्वल टू वन अपॉन पी माइनस क्यू. सो जेड इक्वल टू रिप्लेस एंड राइट साइड पार्ट इज पी एक्स प्लस क्यू वाई प्लस वन अपॉन पी माइनस क्यू. अब आप देख सकते हो यहाँ पे जेड इक्वल टू पी एक्स हो गया, qy हो गया एंड फंक्शन ऑफ pq हो गया. सो इट इज ऑल्सो ऑफ द फॉर्म z इक्वल टू px प्लस qy प्लस फंक्शन ऑफ pq. सो दिस इक्वेशन इज अ क्लेरोट इक्वेशन एंड सॉल्यूशन इज रिप्लेस p बाय a एंड q बाय b. सो वी गेट z इक्वल टू ax प्लस by प्लस 1 अपॉन a माइनस b. आई होप ये एग्जांपल आपको समझ में आए होंगे. Now, last method of this chapter is Charpentier method. This method is general method to find the complete solution of first order non-linear partial differential equation. It is a general method for the solution of the non-linear partial differential equation of the first order. So, this method is applied to solve those equations that cannot be reduced to any of the standard form. अगर आगे के चार फॉर्म में हम रिड्यूस नहीं कर पाते जो इक्वेशन दिया है उसे, तो हम यूज़ करेंगे चार्पिट मेथड का. सो लेट द गिवन इक्वेशन ऑफ द फॉर्म एफ ऑफ एक्स कॉमा वाई कॉमा जेड कॉमा पी कॉमा क्यू इक्वल टू जीरो. इट मीन्स जो इक्वेशन होगा वो इसमें जेड होगा, वाई होगा, एक्स होगा और पी एंड क्यू होगा. सो डी एक्स अपॉन एफ पी इक्वल टू डी वाई अपॉन एफ क्यू इक्वल टू डी जेड अपॉन पी इंटू एफ वी प्लस क्यू इंटू एफ वी
equal to dp upon minus bracket fx plus pfz equal to dq upon minus fy plus qfz equal to dz upon 0. This equation is known as a Charpit equations, and solving the equations p and q are obtained. Find out the value of p and q, and the simplest two relation should be taken to the obtained by p and q easily. So ho gaya equation of the Charpit method. Fp ka meaning hoga partial derivative with respect to p, fq ka meaning hoga partial derivative with respect to q, fx ka meaning hoga partial derivative with respect to x, and fy ka hoga partial derivative with respect to y, and fz ka derivative hoga partial derivative with respect to z. Example number 1, solve px plus qy equal to pq. Solve the example using by Charpit method. So px plus qy equal to pq. So f of x, y, comma z, comma p, comma q, otherwise f equal to aplik sakte ho px plus qy minus pq equal to 0. ये जो equation है, सभी part left side ले लो और equal to 0 करके एक equation बनेगा, वो equation को हम बोलेंगे function f, ठीक है. And write down the Charpit equation. The auxiliary equation are dx upon fp equal to dy upon fq equal to dz upon p into fp plus q into fq equal to dp upon minus bracket fx plus p into fz equal to dq upon minus bracket fy plus qfz. First find out f of p. fp means partial derivative with respect to p. So yahan pe function already given hai aapke paas, f a partial derivative with respect to p, it means derivative of p is 1 x as it is, plus derivative with respect to p, it means q is 0 kyunki constant hai, y bhi constant hai, q bhi constant hai, minus p into q. So p ka derivative with respect to p answer hoga 1, aur q already multiplication mein to q, to x minus q. तो यहाँ पे हमने लिखा x minus q. पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू q, तो q वेरिएबल हो गया, बाकी सब कांस्टेंट हो गए, तो यहाँ पे px, p भी कांस्टेंट हो गया, x भी कांस्टेंट हो गया, तो 0 प्लस q इंटू y, y कांस्टेंट है, q का डेरिवेटिव 1 होगा, माइनस p इंटू q, p कांस्टेंट हुआ, q का डेरिवेटिव 1 होगा, तो y माइनस p, यहाँ पे y माइनस p equal to dz upon p into fv. already हमने find कर चुके हैं fv, तो x minus q वो यहाँ पे रख देंगे, so p into x minus q plus q into fq, q upon fv जो है वो y minus p है, तो यहाँ पे लिख गया equal to dp upon bracket में fz plus p into fx plus p into fz. So partial derivative with respect to x. So पहले में p into x है, तो x variable है ही already, तो derivative होगा with respect to x, तो p constant है, x का 1 हो गया, plus sign with respect to x, तो यहाँ पे x है नहीं, तो वो 0, last में भी 0, तो final बचेगा p. fz, fz means partial derivative with respect to z. So p into x कांस्टेंट हो गया, तो उसका डेरिवेटिव 0, q into y कांस्टेंट हो गया इसलिए 0, एंड p into q कांस्टेंट हो गया इसलिए 0, तो fz का जो आंसर है वो क्या होगा, 0. सो यहाँ पे हम लिख सकते हैं माइनस p प्लस 0, इट मींस माइनस p इक्वल टू dq अपॉन माइनस ब्रैकेट fy, partial derivative with respect to y. So partial derivative with respect to y, so first p into x constant होगा 0, q into y, so q as it is, y का derivative 1, minus pq वो 0, तो यहाँ पे q बचेगा, और with respect to z, z variable है ही नहीं, तो वो 0 चला जाएगा, so यहाँ पे बचेगा सिर्फ minus q, यहाँ पे minus q लिखा.
ये इक्वेशन नंबर वन था और ये इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब हमें P और Q की वैल्यू चाहिए। आगे जो हम लीनियर इक्वेशन में हम सॉल्व कर रहे थे उसी टाइप्स के आपको दो पेयर कवर करनी है। मान लो हमें दो पेयर ले लेते हैं, इजीली सॉल्व हो गया है। सो टेकिंग द लीस्ट टू फ्रैक्शन इन इक्वेशन टू, सो डी पी अपॉन पी इक्वल टू डी क्यू अपॉन क्यू माइनस माइनस कट। अब पी पी के साथ है, क्यू क्यू के साथ है, दोनों सेपरेट है। सो टेकिंग इंटीग्रेशन बोथ साइड, सो इंटीग्रेशन डी पी अपॉन पी इक्वल टू इंटीग्रेशन डी क्यू अपॉन क्यू। सो पार्स इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू पी, वन अपॉन पी का इंटीग्रेशन होगा लॉग पी और वन अपॉन क्यू का इंटीग्रेशन होगा लॉग क्यू प्लस कॉन्स्टेंट लिखना है लॉग ए। अब यहाँ पे हम लिखेंगे इंटीग्रेशन करने के बाद एक कॉन्स्टेंट आ रहा है तो यहाँ पे हमने क्या लिखा लॉग ए। अब लॉग की प्रॉपर्टी हमें पता है तो लॉग पी इक्वल टू यहाँ पे प्लस साइन है तो मल्टीप्लीकेशन हो गया लॉग क्यू इंटू ए। सो लॉग लॉग कट, सो बचेगा पी इक्वल टू क्यू इंटू ए। सो यहाँ पे लिखा है पी इक्वल टू क्यू इंटू ए। सो पुट पी इक्वल टू ए क्यू इन इक्वेशन वन, पी की वैल्यू मिली, अब इक्वेशन वन में रखेंगे हम। सो वी गेट पी की जगह ए क्यू इंटू एक्स प्लस क्यू की जगह रखेंगे एज इट इज क्यू वाई इक्वल टू पी की जगह ए क्यू तो क्यू इंटू क्यू क्यू स्क्वायर तो ए क्यू स्क्वायर। यहाँ से क्यू कॉमन लेना है और दोनों साइड कट हो जाएगा सो हमारे पास बचेगा ए एक्स प्लस वाई इक्वल टू ए क्यू क्योंकि क्यू हमने कैंसिल किया। क्यू को सब्जेक्ट करेंगे सो ये डिवाइड में चला जाएगा तो वाई प्लस ए एक्स लिख सकते हो आप, अदरवाइज ए एक्स प्लस वाई लिख सकते हो। क्यू इक्वल टू ए वाई प्लस ए एक्स अपॉन ए। क्यू की वैल्यू मिल गई, ए जो वैल्यू है वो हम क्या रखेंगे इक्वेशन थ्री में जिससे हमें पी की वैल्यू मिलेगी। सो सब्स्टिट्यूट क्यू एज अ वाई प्लस ए एक्स अपॉन ए इन इक्वेशन थ्री, सो क्यू की रिप्लेस में हम ए रखेंगे। सो वी गेट पी इक्वल टू वाई प्लस ए एक्स। सो पी की वैल्यू भी मिल गई, क्यू की वैल्यू भी मिल गई, हमें पता है डी जेड इक्वल टू पी डी एक्स प्लस क्यू डी वाई। पी की वैल्यू यहाँ पे सब्स्टिट्यूट करेंगे, क्यू की वैल्यू सब्स्टिट्यूट करेंगे। अब बाकी सिंप्लीफाई करते एलसीएम ए लेंगे, ए एलसीएम होगा तो क्या होगा ए इंटू डी जेड करेंगे, यहाँ पे इस साइड आ जाएगा ए डी जेड होगा इक्वल टू ए वाई प्लस ए एक्स इंटू डी एक्स प्लस वाई प्लस ए एक्स डी वाई। डिनोमीटर्स में हट गया, अब यहाँ से कॉमन निकलेगा वाई प्लस ए एक्स तो यहाँ पे ए इंटू डी जेड इक्वल टू वाई प्लस ए एक्स उबा लिया, बचेगा डी वाई प्लस ए डी एक्स। तो यहाँ पे हमें जो फाइनल सिंप्लीफिकेशन जो मिल रहा है वो क्या है ए डी जेड इक्वल टू वाई प्लस ए एक्स इंटू डी वाई प्लस ए डी एक्स। अब इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, सो वी गेट द इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन ए डी जेड, ए डी जेड का मतलब होगा पार्शियल डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू जेड तो ए इंटू जेड, तो यहाँ पे इंटू जेड हो गया। यहाँ पे इंटीग्रेशन करेंगे हम तो यहाँ पे डी वाई प्लस ए डी एक्स है, ऑलरेडी यहाँ पे गिवन है वाई प्लस ए एक्स है तो एक्स डी एक्स जैसा हो गया तो स्क्वायर अप करेंगे सो वाई प्लस ए एक्स होल स्क्वायर डिवाइड बाई टू, इंटीग्रेशन एक्स डी एक्स जैसा हो गया क्योंकि यहाँ पे वाई प्लस ए एक्स और डी वाई प्लस ए एक्स है इसलिए हम उसके डेरिवेटिव कैसे करेंगे एक्स का डेरिवेटिव होता है एक्स स्क्वायर बाई टू तो उसी टाइप से यहाँ पे हम करेंगे वाई प्लस ए एक्स होल स्क्वायर डिवाइड बाई टू और कॉन्स्टेंट रखेंगे बी। So, which is the given complete solution of the equation. I hope ये example आपको समझ में आया होगा। एक और example देखते हैं, example number 2, p equal to z plus qy whole square, solution लेना है इसका। So, using Baikal-Leibovitz equation,
सो मीन्स चार्टपीट मेथड, यहाँ पे हम कौन से मेथड अप्लाई करेंगे, चार्टपीट मेथड से इक्वेशन इज नॉन लीनियर इक्वेशन है, सो पी इक्वल टू जेड प्लस क्यू वाई होल स्क्वायर है, जो राइट साइड पार्ट है वो लेफ्ट साइड में ले लेंगे और उसे एफ बोल देंगे, तो हमारे पास जो एफ फंक्शन है वो एफ इक्वल टू पी माइनस ब्रैकेट जेड प्लस क्यू वाई होल स्क्वायर इक्वल टू जीरो। सो द ऑक्सिलरी इक्वेशन पहले लिखेंगे चार्टपीट मेथड का, हो जाने के बाद पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू पी, पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू क्यू, पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू वाई, पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू जेड। तो मान लो पार्शियल डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू पी कर रहे हैं, तो यहाँ पे पहले में पी है, सेकंड में पी नहीं, तो वो कॉन्स्टेंट हो गया, तो डेरिवेटिव का वन पी का वन हो गया माइनस जीरो, तो यहाँ पे वन लिख गया। डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू क्यू, विथ रिस्पेक्ट टू क्यू होगा तो ये पी का आंसर होगा जीरो माइनस टू टाइम्स जेड प्लस क्यू वाई, क्योंकि पावर टू थी तो टू आगे ले ली, इंटू क्यू का डायरेक्टिव वन होगा तो बचेगा वाई, तो माइनस टू ब्रैकेट जेड प्लस क्यू वाई इंटू वाई, तो ये यहाँ पे लिखा है। नेक्स्ट पोर्शन है पार्शियल डायरेक्टिव पी और क्यू रख दिया तो ये आएगा पार्शियल डायरेक्टिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स और विथ रिस्पेक्ट टू वाई जेड करके सबसे इक्वेशन मिल रहा है, इक्वेशन नंबर टू। अब यहाँ से हमें पी और क्यू की वैल्यू चाहिए तो कौन से दो टर्म लेंगे तो इजीली कट हो सकते हैं, तो चेक करने जाए तो देखो ये जो डी पी अपॉन है टू पी ब्रैकेट जेड प्लस क्यू वाई, यहाँ पे जेड प्लस क्यू वाई है ही तो वो भी ले सकते हो, और दूसरा इक्वेशन जो लेने जाए तो कौन सा है, ये डी वाई के साथ है। सो टेकिंग सेकंड एंड फोर्थ फ्रैक्शन, तो यहाँ पे सेकंड जो पार्ट है वो और जो फोर्थ है वो डी पी वाला, वो दोनों कंपेयर करवाते हैं तो जेड प्लस क्यू वाई, जेड प्लस क्यू वाई कट हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस डी वाई अपॉन वाई इक्वल टू डी पी अपॉन पी हुआ, दोनों साइड सेपरेट है विथ रिस्पेक्ट टू वाई होगा और विथ रिस्पेक्ट टू पी होगा, सो यहाँ पे इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू वाई, सो माइनस लॉग वाई, यहाँ पे लॉग पी प्लस लॉग ए कॉन्स्टेंट चला गया, ये माइनस साइन है तो आगे की जगह अपर की साइड चले जाएंगे, लॉग वाई रेस टू माइनस वन इक्वल टू लॉग पी इंटू ए होगा, लॉग कट हो जाएगा तो वाई इनवर्स इक्वल टू पी इंटू ए, सो पी इक्वल टू वन अपॉन ए वाई, सो पी इक्वल टू वन अपॉन ए वाई सब्स्टिट्यूट इन इक्वेशन वन, सो वी गेट वन अपॉन ए वाई इक्वल टू जेड प्लस क्यू वाई होल स्क्वायर, स्क्वायर को रिमूव करेंगे टेकिंग बोथ साइड स्क्वायर रूट, सो जेड प्लस क्यू वाई इक्वल टू वन अपॉन स्क्वायर रूट ए वाई, क्यू को सब्ट्रैक्ट करना है तो क्यू वाई इक्वल टू माइनस जेड प्लस वन अपॉन स्क्वायर रूट ए वाई, वाई को इस साइड ले जाएंगे तो डिवाइड में चला जाएगा तो क्यू इक्वल टू जेड माइनस जेड अपॉन वाई प्लस वन अपॉन वाई इंटू स्क्वायर रूट ए वाई, सो वी गेट द वैल्यू ऑफ पी एंड क्यू, सब्स्टिट्यूट इन डी जेड इक्वल टू पी डी एक्स प्लस क्यू डी वाई, पी की जगह लिखें क्यू की जगह वैल्यू लिखती, सबको हमने सेपरेट किया एलसीएम लिया तो उसके बाद हमें आंसर मिल रहा है वाई डी जेड इक्वल टू डी एक्स अपॉन ए, क्योंकि वाई सब में से कॉमन लिया और इस राइट लेफ्ट साइड मल्टीप्लाई किया, माइनस डी जेड अपॉन डी वाई, डी जेड इंटू डी वाई प्लस वन अपॉन स्क्वायर रूट ए वाई इंटू डी वाई। अब जो ये पार्ट है राइट साइड से लेफ्ट साइड में है तो क्या करेंगे हम, वाई डी जेड माइनस की जगह प्लस हो गया जेड डी वाई इक्वल टू डी एक्स अपॉन ए प्लस वन अपॉन स्क्वायर रूट ए इंटू वाई रेस टू माइनस वन बाई टू ले गए, क्योंकि अपर की साइड ले गए स्क्वायर रूट की साइड तो डी वाई वो क्या वाई रेस टू माइनस वन अपॉन टू, स्क्वायर रूट टू की जगह हम लिख सकते हैं वन बाई टू, तो डिनोमीटर में था अपर की साइड चला गया तो क्या होगा माइनस वन बाई टू, वाई डी जेड प्लस जेड डी वाई की जगह डी वाई जेड लिख सकते हैं हम और एज इट इज़ यहाँ पे लिखेंगे इंटीग्रेटिंग बोथ साइड, सो इंटीग्रेटिंग करें तो यहाँ पे डी हट जाएगा, बचेगा वाई जेड इक्वल टू एक्स अपॉन ए, क्योंकि डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू की जगह इंटीग्रेशन है यहाँ पे इंटीग्रेशन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स, सो एक्स अपॉन ए प्लस वन अपॉन स्क्वायर रूट वाई रेस टू माइनस वन बाई टू अपॉन वन बाई टू होगा, इंटीग्रेशन में किया प्लस बी कॉन्स्टेंट सिंप्लीफाई किया वाई इस साइड ले गए तो जेड इक्वल टू एक्स अपॉन डी वाई प्लस टू अपॉन स्क्वायर रूट ए वाई प्लस बी अपॉन वाई,
which is a complete solution of the equation. I hope example समझ में आएगा. धन्यवाद.